देखो बच्चों, ये है ब्लैक बक। इसे हिंदी में काला हिरण कहते हैं। इसके लंबे मुड़े हुए सींग और काले सफेद रंग का सुंदर शरीर होता है। देखो बच्चों, ये है व्हाइट टाइगर। इसे हिंदी में सफेद बाघ कहते हैं। यह बहुत दुर्लभ और शक्तिशाली शिकारी है। देखो बच्चों, ये है स्नो लेपर्ड। इसे हिंदी में हिम तेंदुआ कहते हैं। यह ऊंचे पहाड़ों में रहता है और बहुत फुर्तीला होता है। देखो बच्चों, ये है वाइल्ड बोअर। इसे हिंदी में जंगली सूअर कहते हैं। यह मजबूत जानवर खेती को नुकसान भी पहुंचा देता है। देखो बच्चों, ये है ईगल। इसे हिंदी में गरुड़ कहते हैं। इसे आकाश का राजा कहते हैं क्योंकि इसकी नजर बहुत तेज होती है। देखो बच्चों, ये है इंडियन वन हॉर्न्ड राइनोसेरस। इसे हिंदी में भारतीय एक सींग वाला गैंडा कहते हैं। यह असम और नेपाल में पाया जाता है और बहुत दुर्लभ है। देखो बच्चों, ये है लांगुर। इसे हिंदी में लंगूर कहते हैं। यह समूह में रहता है और पेड़ों पर कूदता फांदता है। देखो बच्चों, ये है जैकल। इसे हिंदी में सियार कहते हैं। ये बहुत चालाक होता है और अक्सर झुंड में घूमता है। देखो बच्चों, ये है मकाओ। इसे हिंदी में मकाओ तोता कहते हैं। यह रंग बिरंगा और बोलने की क्षमता वाला बड़ा तोता है। देखो बच्चों, ये है आवल। इसे हिंदी में उल्लू कहते हैं। यह रात में शिकार करता है और इसकी बड़ी बड़ी आंखें अंधेरे में भी देख सकती हैं। बच्चों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना।